ऐसी स्थितियों में मोबाइल नेटवर्क घटनास्थल पर पहुंचेंगे और ना बचाएं। एलिवेटर और लिफ्ट का इस्तेमाल ना करें। अपने स्थान पर बचकर अपने शरीर को छोटी से छोटी पोजीशन में बनाए रखें और अपने शरीर को अभी तक चालू है तो उसको काट दिया जाए। उस वेबसाइट को 1000 मुक्त करने के पश्चात ही के कमांडर आज यहाँ टीआई मॉल में इंदौर में मॉक एक्सरसाइज कर रहे हैं। इससे हमारी तैयारियों का एक अभ्यास है और ये रूटीन है ताकि किसी भी आपदा की स्थिति में हम कितना तैयार हैं, किस तरह के हमारे रिस्पॉन्स होंगे, किस तरह का हमारा सामंजस्य होगा, ताकि इस तरह के डिजास्टर्स होते हैं जो मल्टी हैजार्ड्स डिजास्टर्स हैं उसमें जल्दी से जल्दी त्वरित कार्रवाई करके लोगों के जान माल की सुरक्षा की जा सके। तो इसी को ले करके एक मल्टी हैजार्ड सिनेरियो जिसमें अर्थक्वेक स्ट्राइकिंग पॉइंट है, उसके बाद फायर, सीवीआरएन केमिकल, बायोलॉजिकल है, रेडियो प्लस मेडिकल रिस्पॉन्स जब हम स्टैम्पिड होता है उस समय करते हैं। तो सारा ये मिला जुला है और इसीलिए आप देख रहे हैं कि सभी स्टेक होल्डर्स यहाँ पर है। एनडीआरएफ है, एसडीआरएफ की यहाँ काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है, सिविल डिफेंस है, एनसीसी है, एनवाईके के हैं और मॉल के कुछ सिक्योरिटी स्टाफ और जितने इनके डिजास्टर मैनेजमेंट के हैं वो सभी हैं। पुलिस, ट्रैफिक, प्रशासन सबका अच्छा सहयोग मिला है और आप देखेंगे एक बढ़िया मॉक एक्सरसाइज होगा और हमारी तैयारियों का आप भी देखेंगे, पब्लिक देखेगी, कम्युनिटी देखेगी, जो वो भी इस अभ्यास से बहुत कुछ जानने की कोशिश करेंगे, सीखेंगे कि किस तरह के आपदा में है और क्या हमें रिस्पॉन्स करना चाहिए, हम अपने जान माल को कैसे बचा सकते हैं। तो इसी को लेकर के यहाँ एक क्राउडेड प्लेस है, मार्केट प्लेस है, तो ऐसे में हमेशा 10,000 लोग यहाँ तकरीबन रहते हैं। उन लोगों को कैसे हम निकाल करके बचा सकते हैं और आज लोगों की जान माल कैजुअल्टी कम हो सकती है, इसी की तैयारी का जायज़ा लेकर के हम आज मॉक एक्सरसाइज बिल्डिंग के उस पार्ट का पूर्ण रूप से सर्च की जाती है। पुलिस प्रशासन चारों तरफ से एरिया को कोर्डन कर लेती है, यातायात को रोक देती है और प्रोफेशनल रेस्क्यू सेकंड फ्लोर किस प्रकार की है उसी के अनुसार उनका ट्रांसपोर्टेशन जाने मेरे मैं तेरा देख रहे हैं पार्टी घटनास्थल पर पहुंचकर मीडिया Yes sir.
अंजाम देता है और अपने उपकरणों का चुनाव करता है। विकल्प अप्रोच बनाने के दो हॉरिजॉन्टल अप्रोच जिसमें क्षैतिज रूप से विक्टिम तक पहुंचा जाता है, जिसमें एक ट्रायंगुलर शेप में निशान बनाकर विक्टिम तक अप्रोच बनाने की कोशिश की जाती है। बनी हुई है बिल्डिंग में किस प्रकार का मैप सिक्योरिटी अफसर से मांगते हैं ताकि बिल्डिंग के हिस्से करते हुए घटना स्थल को खाली कर दें, क्योंकि